नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज प्रधान आप सभी का स्वागत करता हूं प्रधान कंप्यूटर सॉल्यूशन के टेक यूट्यूब चैनल पर। आज हम एक पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं। ये जो पीसी है ये हमारे रजत जी का है, जो हमारे क्लाइंट है। इस जो है पीसी में क्या हुआ है, दो चीज़ हैं वो यूज्ड की गई हैं और बाकी सारे कंपोनेंट्स इसमें न्यू हैं। दो चीज़ें यूज़ करी गई हैं वो है एक MSI का 1050 Ti 4 GB का ग्राफिक कार्ड और एक मॉनिटर। ये पूरा फुल पीसी बिल्ट है, ठीक है। इसमें जो हम प्रोसेसर यूज़ करने जा रहे हैं वो राइजन का 3200G यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और कंपोनेंट्स की जानकारी मैं आपको शेयर करता रहूँगा वीडियो में। ये वो कंपोनेंट्स हैं जिनको हम पीसी बिल्ट में यूज़ करने वाले हैं। इसमें जो हम कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं वो है एंटी स्पॉट का 511MT। साथ में जो हम पावर सप्लाई हम इसमें यूज़ करने जा रहे हैं वो है अपने गीगाबाइट से आने वाली V450 80+ ब्रॉन्ज पावर सप्लाई हम इसमें यूज़ करेंगे। साथ में इसमें जो SSD हम यूज़ करने जा रहे हैं वो है ADATA की XPG 256GB की NVMe। और साथ में हम जो मदरबोर्ड यूज़ करने जा रहे हैं, कहाँ गया हमारा मदरबोर्ड, ये रहा। ये मदरबोर्ड है अपना V450 MDS 3HV वर्जन 2। ये अपने है, इसमें आपको NVMe सपोर्ट पोर्ट मिलेगा। साथ में 1 TB की हम हार्ड डिस्क यूज़ करेंगे इसमें, जो SATA पोर्ट है। साथ में रैम जो हम यूज़ करने जा रहे हैं वो है ADATA की 3000 मेगाहर्ट्ज़ की 3000 मेगाहर्ट्ज़ की D30 8GB रैम। और जो प्रोसेसर है, जो मेन चीज़ है जो हम यूज़ करना चाह रहे हैं, वो यूज़ करेंगे हम AMD से आने वाला Ryzen 3 का 3200G, जो हमारे 4 कोर और 4 थ्रेड के साथ आता है और 4 GHz तक ये टर्बो बूस्ट होता है, ठीक है। जो यूज है ग्राफिक कार्ड है वो यूज्ड है, यह है MSI का 1050 Ti हम यूज़ करेंगे। 4GB वाला वेरिएंट आता है, ये OC वर्जन है, ठीक है। एंड देन इस बिल्ट में कीबोर्ड माउस है वो है एंटी स्पोर्ट के KM540, जो ब्लैक लीड के साथ आते हैं। अपना कीबोर्ड और माउस दोनों का कॉम्बिनेशन है। तो और हाँ, मॉनिटर हम आपको एंड में बताएंगे, अभी पहले एक बार बिल्ड कर लेते हैं हम। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये अपना कैबिनेट है जो एंटी स्पॉट का है 511MT, जिसमें ऊपर आपके एक 3.0 मिलता है, दो 2.0 मिलते हैं, दो ऑडियो जैक हैं और एक स्टार्ट और एक रीस्टार्ट बटन मिलेगा और एक LED कंट्रोल बटन मिलेगा। तो चलिए देर ना करें, अपन पीसी बिल्ड स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें अपन पहले पावर सप्लाई को कस लेते हैं, जो हम पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हैं उसको। हमारी पावर सप्लाई कहाँ है, ये रही। हम जो पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हो V450 है, देखिए पैक है एकदम। तो चलिए इसे फाड़ते हैं। ये पावर सप्लाई आपको मार्केट में आराम से 2500 से 2600 तक की रेट में आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। अपनी गीगाबाइट की V450 80+ ब्रॉन्ज के साथ ये पावर सप्लाई आती है। चलिए अनबॉक्स करते हैं इस पावर सप्लाई को। ये इसके कुछ पेपर, ये एक रॉड और मेन चीज़ ये रही अपनी पावर सप्लाई V450। एकदम प्रीमियम लुक आता है इसका, बहुत प्यारी पावर सप्लाई आती है। चलिए इसे हम कस लेते हैं जल्दी से। ये हमने इसमें पावर सप्लाई आपने कस ली है। तो चलिए अब बाकी कंपोनेंट्स भी हम इसमें लगा लेते हैं।
चलिए अब सीपीयू का कर लेते हैं अपन। ये हमने साइड में रखा। अब ये रहा हमारा मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड को खोलते हैं। ये भी देखिए सील पैक है अपना मदरबोर्ड। तो ये अपन ने काटा, ये ओपन किया, ये मदरबोर्ड रहा, इसमें ये साटा केबल, साथ में ये हमारा मदरबोर्ड जो जिसमें अपन बिल्ड करेंगे। तो चलिए अब इसमें भी अपन जल्दी जल्दी से कंपोनेंट फिट कर लेते हैं अपने। ये एक और सील, इसे भी यस। ये रहा अपना मदरबोर्ड। तो ये है प्रोसेसर, ये रहा अपना प्रोसेसर। चलिए इसे भी जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं अपन। प्रोसेसर अपना ये रहा Ryzen 3200G और ये इसका फैन। तो चलिए जल्दी ये इसके साथ स्टिकर इस पर लगा लेते हैं। इसको खोलते हैं। तो ये रहा अपना प्रोसेसर। इस प्रोसेसर को अपन ने फिट किया कि इसमें फ़ैन होगा अपना। उस फैन से पहले इसके दोनों ब्रैकेट खोल लेते हैं अपन। बहुत अच्छा मदरबोर्ड है ये भी। चलिए फैन इसमें कस लेते हैं अपन जल्दी से। ये रहा फैन, इस पर थर्मल पेस्ट लगी हुई है। तो ये रहा, ये हमने लगा दिया फैन। ठीक है, अब रैम खाएं अपनी। ये रही रैम जो हमारी है XPG की ADATA की 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम। अब इसको भी हम लगा देंगे। उनका बजट थोड़ा लिमिटेड था इसलिए हम डबल मॉड्यूल यूज़ नहीं कर पाए। सिंगल हम 8 GB का लगा रहे हैं और इन फ्यूचर वो अपग्रेड करेंगे इसमें रैम को तो वो कर सकते हैं, क्योंकि इसमें 4 रैम स्लॉट हैं अपने इसमें। ये अपनी रैम लग गई। अब इसमें हम लगा देते हैं अपनी NVMe जो है अपनी ADATA की ही है। ये रही हमारी XPG की 256 GB की NVMe। चलिए इसे भी लगाते हैं, जो बहुत अच्छी रीड एंड राइट स्पीड के साथ आती है। रीड है इसकी 2100 MB पर सेकेंड और राइट है 1500 MB पर सेकेंड की स्पीड है इसमें। तो चलिए इसे भी लगाते हैं जल्दी से। विथ हीट सिंक है अपनी रैम, ये रही। तो चलिए इसे भी इंस्टॉल कर लेते हैं जल्दी से।
जो ये हाँ हमारे V2 हाँ वर्जन के आए हैं मदरबोर्ड गीगाबाइट के, इनमें लेटेस्ट बायोस अपडेट है आपका। तो बहुत अच्छी सीरीज़ के मदरबोर्ड हैं आपको, और बहुत अच्छे सारे पोर्ट आपको देते हैं ये। तो ये अपना रेडी हो गया, हाँ अपना बिल्कुल रेडी हो गया है मदरबोर्ड। अब इसे हम कसते हैं अपने कैबिनेट में। तो ये सामान मैं सारा हटा देता हूँ यहाँ से, जो यूज़ हो चुका है अपना। अब वापस अपन कैबिनेट को लाते हैं। ये रहा अपना कैबिनेट, और इसमें अपन मदरबोर्ड को कसते हैं। अब हमारा मदरबोर्ड इसमें हम सेट कर लेते हैं। इसकी आईओ शील्ड हुई, वो शायद डब्बे में रह गई अपने। ये रही आईओ शील्ड। अब मदरबोर्ड को भी हम इसमें फिट कर लेते हैं। यस, ये मदरबोर्ड सेट हो गया। अब सारे इसमें वायर लगा लेते हैं अपन। अब इसमें फ्रंट पैनल के सेटअप्स कर लेते हैं। यूएसबी के और ऑडियो के सबके जैक हम लगा लेते हैं। ये फ्रंट पैनल भी सेट हो गया। पीछे की वायरिंग कर लेते हैं और हार्ड डिस्क इसमें कस लेते हैं। ये हार्ड डिस्क, ये रही हार्ड डिस्क, ये भी एकदम पैक है। इसे भी खोल लेते हैं। ये है इनकी WD की 1 TB टाटा हार्ड डिस्क। तो अपन इसे भी लगाते हैं। 1 TB की हार्ड डिस्क है और बहुत अच्छी हार्ड डिस्क आती है, फेवरेट हार्ड डिस्क है। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं इसे भी। ये अपनी हार्ड डिस्क कस गई है। चलिए अब इसे देखिए पीछे से आपकी सारी वायरिंग।
चलिए इसे पैक करते हैं। अपन ने हार्ड डिस्क लगा दी, सब चीज़ लग गया अब इसमें, और अब इसे स्टार्ट करके देखेंगे हम। तो चलिए इसमें पहले OS सिस्टम डाल लेते हैं अपन। इसमें एक चीज़ रह गई अभी लगाना, वो मेन चीज़ तो अपन भूल ही गए। इसमें अब अपन लगाएंगे ग्राफिक कार्ड, जो रह गया है अपना ग्राफिक कार्ड। फिर ये रहा 1050 Ti 4 GB वाला वेरिएंट। तो अपन इसे इसमें लगा देते हैं, फिट कर देते हैं। ये एक्स्ट्रा है। चलिए अब इसे अपन पैक करते हैं। तो ये रहा इसका गिलास। थोड़ी मिट्टी जम रही है इस पर, कोई बात नहीं। यस, अब इसमें OS डालते हैं और स्टार्ट करके देते हैं कि कैसा व्यू आता है। चलिए OS डालने के बाद टेस्ट करते हैं इसे। तो हमारा PC रेडी है रजत जी का, और हमारे साथ रजत जी भी हैं। आइए भैया। तो रजत जी बताइए कैसा है? सब बढ़िया है भैया, आप पे भरोसा है अपने को। और बात नहीं है, आप बताइए उनको कैसा लगा आपको हमारे यहाँ पर आके। सब अच्छा है भैया, रेट्स वगैरह एकदम सही हैं, बाकी चीज़ एक अच्छी है सारी। चलो ठीक है भैया। तो ये PC है, आप क्या करोगे इस PC पे मैक्सिमम? फिलहाल तो मेरा स्ट्रीमिंग वगैरह का ज़्यादा रहता है, गेमिंग चैनल है तो उसके लिए स्ट्रीमिंग वगैरह के लिए चाहिए मेरे को मेन। ओके। तो बाकी मेरा बजट बिल्ड बना के दिया आपने, वो बहुत सही है। चलो ठीक है। ये हमारे रजत जी हैं, जो जिनका ये PC है। इनका खुद का एक YouTube चैनल है जिस पर ये गेम प्ले करते हैं, अपने PUBG और जो भी अपने सिस्टम वाले गेम्स है वो ये रन करते हैं। और इस सिस्टम पे भी ये अपने गेम्स प्ले करेंगे और उनको स्ट्रीम करेंगे अपने YouTube चैनल पर। इनके YouTube चैनल की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाइए। इनका इंस्टाग्राम हैंडल है, वहाँ पर जाइए, इन्हें सब्सक्राइब कीजिए और इनके इंस्टा पर फॉलो कीजिए। ठीक है, तो आप एंजॉय कीजिए हमारा चैनल, और हमारा भी चैनल है सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, प्रधान कंप्यूटर सॉल्यूशन से। चलिए ठीक है दोस्तों, बाय, टेक केयर।